अगर आप भी रात के वीराने में सफर कर रहे हैं, ये पूरी सायरन लाइट आपके बहुत ही काम आने वाला है, क्योंकि इसके जरिए आप बहुत ही बड़े खतरे से बच सकते हैं। अभी इस लाइटिंग को हासिल करने के लिए आप लोगों ने प्ले स्टोर में जाना है, वहां पर सर्च करना है पुलिस सायरन लाइट। आप लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। 4 MB एप्लीकेशन है, तो ये एप्लीकेशन साइज में बहुत ही छोटा है, हर मोबाइल फोन इसको अफोर्ड कर सकता है। इस एप्लीकेशन को जब आप लोग डाउनलोड कर लेते हैं, फिर आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, तो आप लोगों के सामने पुलिस सायरन लाइट का कुछ इस तरह सा इंटरफेस शो हो जाएगा। तो फिर जब आप रात के वीराने में सफर करोगे, मोबाइल फोन को अपने हाथ में पकड़ोगे, तो आप बहुत ही बड़े हादसे से बच सकते हैं।